स्वागत है जब से हमारे एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप लो भाई देखो सारा दिन लग गया, प्लेट लगाने आए थे खेत में कि भाई थोड़ी देर में प्लेट लग जाएंगी, 10 मिनट का काम था, पूरा दिन लग गया, थक भी गए भाई सारे भाई। फिर सुराख लगवाने पड़े, फिर भाई नट कहीं कुछ 4 प्लेट लगा दी, ब्रेक सेट कर दे ट्रैक्टर के। अब टायरों की टेस्टिंग ले होंगे, टायर घिसाओगे, प्रेशर सेट करेंगे, 50-75 हमने बुला लिया, लोकेशन पे जाने लग रहा, इंटरलॉक पर टेस्टिंग ले होंगे। थोड़ा बहुत ट्रैक्टर भाई पीछे भी हटेगा, तो दोनों ट्रैक्टर अपने हैं, कोई कमेंट मत करियो, कोई रील मत डालियो कि हाँ बुलडोजर आ गया, नए टायर है सेट कर रहे हैं। ठीक है, हमारी टीम में कोई सा ट्रैक्टर किसी ट्रैक्टर तारो वो ट्रैक्टर में आ रहे हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है मन। ठीक है, तो भाई फिलहाल चलते हैं। बता दो भाई यार, समझाना पड़ा यार, लोग आता है यार। ओ भाई यार डिमांड भी है, हम ट्रैक्टर बदल सको मना, हम ट्रैक्टर बदल सको। ओ भाई सुन तो ले यार, सुन तो लेके हम डर गयो नहीं, तो ट्रैक्टर बदल सको, पलटा मार सको, हम जो डर भी नहीं होगा ना। हां स्वामी बेटा यार तो ले ली। अरे यार, अरे टेक्निक को लगे नहीं सारा भी जलता है रे। हां दोनों को आज भाई दोनों ट्रैक्टर टायर सेट कर रहे, पहला इसके कर रहे फिर उसके करेंगे। दोस्त आज ट्रैक्टर में बहुत भाग वाला मिल गया। भाई तैयारी चल रही पूरी ट्रैक्टर की, इसने फिट कर खड़ा कर देंगे, काम करता रहो,